नंबर 1, चीन आज कुंफू में विश्व प्रसिद्ध है, लेकिन क्या आपको यह पता है कि चीन को कुंफू सिखाने वाले एक भारतीय थे जिनका नाम बोपी धर्मन था। नंबर 2, अमेरिका में इतने भारतीय वैज्ञानिक, डॉक्टर और कर्मचारी हैं कि अगर वह भारत वापस आ जाए तो अमेरिका दुनिया में अपनी आधी ताकत खो देगा। नंबर 3, एक ऐसा गाँव भी है जहाँ कभी बारिश नहीं होती है, क्योंकि यह गाँव बादलों से भी ऊपर है। जब बारिश होती है तो इसके ऊपर नहीं बल्कि इसके नीचे होती है। यह गाँव यमन की राजधानी सना के पश्चिम में मनक में स्थित है। वह नंबर 4, दुनिया के सबसे महंगी चाय पत्ती का नाम द हंग पाऊ टी है, जो 1 किलोग्राम चाय पत्ती की कीमत करीबन 8 करोड़ 28 लाख रुपए होती है, जिसका उत्पादन केवल चीन में ही होता है। नंबर 5, फ्रांस के मायोटा द्वीप पर इतिहास का सबसे भयानक चक्रवाती तूफान चीडो आया है। इस तूफान में अभी तक सैकड़ों लोगों की मौत हो गई है। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब